नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर रीना राज आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत करती हूँ हमारे यूट्यूब चैनल में। आई होप कि आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। सर्दी की मौसम शुरू हो चुका है, वही मौसम चेंज होने की वजह से सर्दी खांसी के मरीज भी बढ़ गए हैं दोस्तों। तो उनके लिए आज हम होम्योपैथिक मेडिसिन बताएंगे, साथ ही बताएंगे उसे कैसे लेना है। तो बने रहे मेरे वीडियो में। तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो को हम शुरू करते हैं। ये छींक आ रहा हो और सर्दी हो गया हो तो सर्दी होने पर और छींक होने पर आप मेडिसिन लें। हीपर सल्फर 30 बहुत ही लाभदायक है दोस्तों। इसे 4 बूंद पानी में मिलाकर 3 टाइम जरूर लें, इससे आपको बहुत ही राहत मिलेगी। यदि आपको गले में खराश हो तो हीपर सल्फर 200 जरूर लें। हीपर सल्फर 200 मेडिसिन बहुत ही प्रभावी है। इसे एक बार पानी में मिलाकर 4 बूंद ही लेना है। यदि आपको सांस लेने में परेशानी